तो अमित भैया, अपने पास 4 गाय हैं, थोड़ा चारों गाय के बारे में जानकारी दे दीजिए। उससे पहले किसान भाइयों के यहाँ का एड्रेस बता सभी दीजिए। किसान भाइयों को नमस्कार। हमारे तरफ से यादव डेयरी फार्म की तरफ से जी अपना यादव डेयरी फार्म है, मखसूमगंज चौराहा, जिला अयोध्या। और बाकी सब लोग हमको पहचानते होंगे। जी। हमारे पास तकरीबन हम मंगलवार को 25 से 30 गाय सेल के लिए उपलब्ध रहेंगी। और किसी किसान भाइयों को गाय चाहिए तो बड़ी से बड़ी क्वालिटी में, छोटी से छोटी क्वालिटी में, मिनिमम अपना रेट है 50,000 से शुरुआत रहेगी गाय का रेट। 1.5 लाख तक गाय समथिंग में रेट में रहेगी। और ऐसे ये सब बड़ी गाय है, 25 से 30 लीटर 35 लीटर की दूध की गाय चाहिए तो मिल जाएगी। आप कहीं से भी आ सकते हैं, फर्स्ट टाइमर सेकेंड टाइमर में। बल्लाम भैया इसका अडर क्वालिटी दिखा दीजिए। ये दूध देने वाली बड़ी ओरिजिनल गाय है। ये सब गाय लमसम 27-28 लीटर दूध करने वाली है। किसी किसान भाइयों को चाहिए तो गारंटी के साथ मिल जाएंगी। एक गाय ये देख लीजिए, बड़ी ओरिजिनल है। इसके नीचे बछिया है, उसके नीचे बछड़ा था, इसके नीचे बछिया है। अच्छा। ये आपको 25 लीटर दूध करेगी। बहुत ओरिजिनल गाय है, अडर क्वालिटी बड़ा अच्छा है इसका। इसके बारे में एक गाय फर्स्ट टाइमर बछिया, अभी 10 दिन में बच्चा देने वाली है, 2 दांत में। अच्छा। अभी 2 दांत जमा रही है। बड़ी अच्छी अडर क्वालिटी की बछिया है। इसी क्वालिटी की गाय लेना होगा तो अपने डेयरी फार्म पर जरूर संपर्क करें। गाय क्रॉस ब्रीड में दिखा दीजिए बल्लाम भैया, बड़ी अच्छी है। ये भी 25 लीटर प्लस दूध करेगी। मूल इसमें समय है 10 दिन का। अच्छा। और ऐसी गाय लेने के लिए जरूर संपर्क करें। अपना 2 नंबर है, एक नंबर है 9695136500, दूसरा नंबर है 9793238407। अपना यादव डेयरी फार्म, मखसूमगंज चौराहा, जिला अयोध्या पड़ता है। जुबेरगंज पशु बाजार से 100 मीटर पे पड़ता है। रोनाई टूल से 2 किलोमीटर पे पड़ता है। किसी किसान भाइयों को गाय चाहिए तो एक दफा जरूर संपर्क करें। थैंक यू भैया। तो इस तरह से पशुपालक भाइयों, आप लोगों ने देखा 4 गाय हैं इस समय डेयरी फार्म पर। बाकी मंगलवार को 25 गाय आ रही हैं। तो जो भी किसान भाई, पशुपालक भाई, डेयरी फार्मर भाई है, लेना चाहते हैं ऐसी गाय तो आइए यादव डेयरी फार्म, मखसूमगंज चौराहा और जुबेरगंज पशु मंडी के करीब में, सोहावल, अयोध्या, उत्तर प्रदेश। बाकी बने रहिए, देखते रहिए।